अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मेरा नाम ज़ुबैर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मुसव्विर मोबाइल। ये सेट है J6 सैमसंग का। दोस्तों ये जो ना चार्ज नहीं कर रहा अभी, तो अब हम इसको कैसे ये देखें जी, बिल्कुल भी चार्ज नहीं कर रहा। अब हम इसका पहला जो ऑप्शन है, हम इसको ओपन कैसे करेंगे कि ये बिल्कुल भी बंद है, साइड से बंद है, ये होगा ऊपर ओपन होगा ऊपर से। हम इसको क्या करेंगे, हम इसको रखेंगे स्प्रेटर पे, जो इसको हीटअप करेगा। हम इसका यूनिट आसानी से उतार सकेंगे। उसके बाद जो ना हम इसका जैक चेंज करेंगे, मसला इसके जैक का है। सैमसंग J6 फ्रेंड ये स्प्रेटर पे आ गया। इसको रख देना है, इसकी टाइमिंग सेट करके। ये देखें जी, ये देखिए मेरा ऑन हो चुका है स्प्रेटर। इसकी टाइमिंग फिक्स हुई है, तो इसको थोड़ा देर रहने देते हैं। जी अब ये 97 पे पहुंच चुकी है, 79 पे। 95 तक जब ये हो जाएगी तो हम इसको उतार लेंगे। देखें जी, अब इसकी जो हो गई है ना टाइमिंग पूरी, तो हम इसको अब स्प्रेटर से उठा लेंगे। गर्म फुल होगा, इसको इस कपड़े से हम उठा लेंगे। तो अब जो है ना, इसको हम इसकी सेटिंग करते हैं। सबसे पहले हमें ना ये आराम से बिल्कुल एहतियात से एहतियात लाजमी करनी है, बिल्कुल भी गफलत नहीं होनी चाहिए। ये देखें जी, बिल्कुल ये उतर चुका है। अब हम इसको डिस्प्ले भी यहाँ चेक कर सकते हैं, बिल्कुल क्लियर है। यहाँ से हम इसको उतार लेंगे। तो इसके जो है नट पहले से भी मौजूद नहीं है, नट बोल्ट ये चेक कर रहे हैं आप, तकरीबन 1-2 आधा लगा हुआ है, बाकी बिल्कुल भी नहीं है इसके नट। हम खुद इसको जो है ना वो करेंगे। उसके बाद इसकी सिम की साइड में जैकटें हैं, जो कि आप लोगों ने उतार देंगे। हम इसको करेंगे ओपन। बिल्कुल क्लियर तरीके से ओपन हो रहा है। ये देखें जी, ये सेट ओपन हो चुका है, बिल्कुल पूरे का पूरा
सबसे पहले हमने इसकी बैटरी रिमूव करनी है, उसके बाद ये हो गया। खैर इस पर नट होता है, लेकिन पहले ये खुला हुआ है सेट, खोलने वाले ने नहीं की जहमत कि हम इसके नट बोल्ट लगा लें। तो अब मेरे भाई दोस्तों ये देख रहे हैं बिल्कुल भी ये बेस डैमेज हो चुकी है। डैमेज से मुराद मतलब बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। तो अब हम इसको रिमूव करेंगे। सो कैसे करेंगे रिमूव इसको, उसका भी आसान तरीका है, हम इसको रिमूव करेंगे। नहीं जी, हम इसका माइक जो है रिमूव करेंगे, माइक नहीं सॉरी बेस चार्जिंग जैक। सो हीट गन से इसको रिमूव करेंगे। ये देखिए जैक उतर गया। अब इसको हम वॉश करते हैं थोड़ा सा, तो ये क्लीन हो गया। सो अब जो है ना हम इसको लगाएंगे हीट गन से। सो दोस्त कहते हैं मेरे, पता क्या वो कहते हैं कि यार हीट गन से ना इसके निचले जो पॉइंट है ना वो ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए भी मेरा एक आइडिया है, वो ये कि हमने क्या करना है, एक स्टील की पतरी ढूंढनी है, स्टील की हो या लोहे की कोई भी चीज़ हो ना, उसको ढूंढ के ना हमने इसके नीचे रखना है। मैं आपको दिखाता हूँ यार जी, ये देखें जी। तो इससे पता क्या, जो नीचे इसके पॉइंट है, कैपेसिटर हैं, जो भी चीज़ें, तो वो सेव हो जाती हैं, उनको ज़्यादा हीट नहीं पहुंचती। तो अब ये इस तरीके से हम ना बेस लगाएंगे, ये बिल्कुल क्लियर है, ना कोई चीज़ टूटने का ख़तरा, ना स्ट्रिप खतरा, किसी भी चीज़ का कोई इशू नहीं होगा इस पर। तो मैं इसको लगाता हूँ हाल ना 2 मिनट तक। ये देखें जी, बिल्कुल ओके होगी, क्लियर होगी। ये आप देख सकते हैं बैक साइड पे भी। सो अब इसको हम सोल्ड करेंगे काविया से, बैक पॉइंट इसके। ये बिल्कुल क्लियर होगी। हम इसको अब चेक करेंगे इसकी चार्जिंग। ये देखें जी, बिल्कुल क्लियर हो गया है। इसका जैक हमने चेंज किया। सो दोस्तों, हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। कोई भी चीज़ हमें कमेंट करके बताएं, अच्छी या बुरी। अल्लाह हाफिज़।